हर्षित जी कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए, आपका फोन का घंटी बज रहा है। हेलो मिस्टर हर्षित, प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज हर्षित जी, बहुत ही अर्जेंट बात करना है किसी को। कृपया करके आप जो भी काम कर रहे हैं उसे छोड़कर सबसे पहले आप अपना फोन उठा लीजिए मिस्टर हर्षित। प्लीज हर्षित जी, किसी का जल्दबाजी समझिए, जल्द से जल्द हर्षित जी फोन उठा लीजिए।